पापूस, पापूस, पापूस। वाह, मिल्कशेक की मशीन। लाला। और कितनी देर ये लेक्चर चलेगा? बोर हो रहा हूँ। ठीक है। अगवा बुंगा टगड़ा टगड़ा पम पम। अरे हाँ, मस्त वाली नींद खुल गई। ये मुट्ठी भर रेत की कीमत कितनी है? 100 रुपए की 100 ग्राम। ये लो। भाइयों, एक बहुत ही मस्त वाला आइडिया आया। मिल्कशेक कुछ ज्यादा ही भारी था। सो जाओ सब लोग, लाइट्स बंद कर दो। मेरे पीछे आओ। इस जादुई रेत के जरिए हम यहाँ तूफान लाएंगे और दरवाजा टूट जाएगा। वैसे जादूगर जोजो ने क्या बोला था? उसने रेत हवा में फेंकी और कहा था अगवा बोंगा तगड़ा तगड़ा बोम बोम। नहीं, वो लास्ट में पॉम पॉम था। नहीं, बम बम था। पॉम पॉम पॉम। हम बोलेंगे पॉम बूम। अगवा बोंगा तगड़ा तगड़ा पॉम बूम। शायद लास्ट में पॉम पॉम था। डाल्टन्स, तुम बाहर क्या कर रहे हो? कुछ नहीं, रेत नहीं, रात का मजा ले रहे हैं। गुड नाइट गार्ड्स, कल सुबह मिलते हैं। इस नए जादू की वजह से भागना आसान हो जाएगा। बाएं हाथ का खेल है। चलो डेमोन्स्ट्रेशन देखो। और फिर मैं वापस अपने ओरिजिनल आकार में आ जाऊंगा। अब तुम लोग ट्राई करके देखो। अरे रेत बनना मुश्किल काम है, माँ कैसे पहुँचेगी? उन्हें लगेगा हम बीच पर थे, लेकिन हम तो जेल में हैं और जेल तो बीच है नहीं, जेल जेल है। तुम अपना मुंह बंद करोगे कि नहीं? बिल्ली के बच्चे चल रहे हैं। बच्चे नहीं, बड़े हैं। चलो जल्दी चला। मुझे यहाँ से बाहर निकालो घोंचू लोग। कैसे बाहर क्या कर रहे हो तुम सब? अरे जो कहा गया। क्या बात है भाई, तुम रेत में गिरे तो 3 गुना साइज बढ़ गई तुम्हारी। जाने से पहले थोड़ा मजा तो ले लिया जाए। सपना पूरा हो गया आखिर। रेत के ढेर में कूदो और मेरा पीछा करो। अब मैं समझा, रेत के महल बनाने हैं और प्राइज में मिलेगा मिल्क शेक। रेत से बने डाल्टन। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम लोग? ये तो डाल्टन आ रहा है। ये महल सबसे बड़ा है, लेकिन उतना ही डरावना भी है। जेलर साहब, मुझे लगता है कि ये जादूगर जोजो का कोई जादू है। मैं उसे लाती हूँ। तब तक ध्यान रखिए कि रेत का एक दाना भी जेल से बाहर नहीं जाना चाहिए। मैं तो यहीं पर रहूंगा। बड़ा मजा आया। चलो अब कल्टी खाते हैं भाइयों। ये तो सीमेंट है भाई, सारे दरवाजे सील कर दिए गए हैं। रेत का एक दाना भी बाहर नहीं जा सकता मेरे भाई। नीचे से नहीं तो ऊपर से जाएंगे। और ताकतवर होना पड़ेगा। अगर ये बात है डाल्टन, तो अब मुझे भी कुछ करना पड़ेगा। चलो भाइयों, जरा जोर से मारना होगा। ओह, जल्दी खोलो।
सोचा कि जेल की थोड़ी सफाई कर लूं मैं। इसीलिए स्वच्छता होना बहुत जरूरी है। मिस बेटी, हमें बाहर निकालो। बचाओ। सभी के सभी महल एक से बढ़कर एक हैं। मेरी नजरों में सभी विनर्स हो। सबको इनाम के तौर पर मिलता है ये मिल्क शेक। अब आप ही कुछ करिए जादूगर जोजो। अगवा बुंगा, तगड़ा तगड़ा पम पम। मूर्तियां तोड़ सकते हो। हम कामयाब होने वाले थे। अब बोलो ना मेरे भाई, हर बार तुम ही क्यों? आओ, क्या कैसे हो सकता है रीओपन? वो ऐसे बच नहीं सकते। जेलर साहब, गुड डे। तुम्हारे वकील झूठे लाल का टेलीग्राम आया है और वो तुम्हारे लाखों में से किसी एक केस को रीओपन कर रहे हैं। ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। झूठेलाल जज के साथ यहाँ आ रहे हैं ताकि केस पर डिस्कशन हो सके। हाँ, मुझे पता था वो बैंक रॉबरी में मैं निर्दोष हूँ, लेकिन वो तुम्हारी ट्रेन रॉबरी के सिलसिले में आ रहे हैं। अच्छा, लेकिन दोपहर वाली ट्रेन के लिए या शाम वाली ट्रेन के लिए? बहुत हुआ। आजादी के सपने भी मत देखना। जब तक मैं जिंदा हूँ कोई ये साबित नहीं कर पाएगा कि डाल्टन्स निर्दोष हैं। जैसा सोचा था वैसा ही हुआ। वकील है बड़ा महंगा, लेकिन हमें बहुत जल्दी आजादी मिलेगी। कुछ नहीं समझा मैं। सिंपल है, ट्रेन हमारा क्राइम सीन है। हम जैसे ही वहां जाएंगे पतली गली पकड़ेंगे। आ जाओ, सभी भाग ले सकते हैं। अरे भाइयों, उन्हें देखो, उन्होंने पीट और इमिट जैसे कपड़े पहने हैं। क्या बात है, बिल्कुल असली लग रहे हो। फैंसी ड्रेस कंपटीशन। जज साहब, मैं भी पार्टिसिपेट करूंगा इसमें। सुनो झूठे लाल, जितने पैसे लिए ना, नाटक उतना ही अच्छा होना चाहिए, समझे क्या? सब कुछ ठीक है, तुम चिंता मत करो। हाँ, सब कितने संस्कारी लग रहे हैं। मैं पहली बार खुली अदालत में आई हूँ। मिस बेटी, आपके लिए शेरू की तरफ से एक डांस पेश है। इस स्टेप का नाम है ओलांटो गोलांटो। बिना हथकड़ी के कड़ी देखकर आपको डर नहीं लगता? बहादुर किस्म के लगते हो आप। ट्रायल शुरू करने के लिए मुजरिम क्राइम सीन पर नाटक शुरू करें, बिल्कुल हूबहू। और हम उस घोड़े पर बैठकर भाग जाएंगे। अरे देखो भाई, मेरा घोड़ा तो जिराफ जैसा दिख रहा है। ये सब क्या है? हमें असली घोड़े चाहिए ताकि हम भाई आप सबको सही सही बता सके क्या हुआ। जो मिला है उसी से ही काम चलाओ। उसे लगता है कि वो ही चालाक है। रुक जा! मुझे ये ट्रायल में बड़ा मजा आ रहा है। हम आगे बढ़े। अपने अपने हाथ ऊपर करो, कोई चालाकी नहीं करेगा। अरे लेकिन हमने शायद सबको हाथ जमीन पर रखने कहा था। गन चक्का। जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरे क्लाइंट किसी को डरा नहीं सकते। शायद लोगों को कोई गलतफहमी हो गई थी, जानते हो? अच्छा, तो फिर मुंह क्यों छुपाया है?
धूल मिट्टी से बचने के लिए मुंह पर रुमाल बांधा है। उनको एलर्जी है ना। अच्छा, और हथियार? ये हथियार उनके हैं ही नहीं, जिसके है उन्हें देने ही डाल्टन्स यहाँ आए थे, यकीन मानिए। 1 2 3 4 5 6 चा। मौका मिलता है खिड़की से कूद जाना। अपनी जेब खाली करो, चलते हैं। देखो, अगर मारने वाले हो तो खिड़की की तरफ फेंकना। निशाना चौका। देखा माय लॉर्ड, कितना कंफ्यूजन है। ऐसे में नहीं कह सकते कि असली मुजरिम कौन है। हाँ, अब हम देखेंगे कि डाल्टन्स क्या सुनो, बहुत हुआ नाटक, अब निकलते हैं। ठीक है, चलो। ये लोग यहाँ से भागे कैसे, पता नहीं चल रहा। शायद वैसे। मुझे पता था ये डाल्टन्स की साजिश थी। तुम जल्दी ये ट्रेन चालू करो। इससे अच्छा हाथ गाड़ी से पीछा कर लेते हैं हम। बहुत अच्छे भाई, तुमने कमाल कर दिया। सही पटरी पे गाड़ी ला दी तुमने। अरे भाई, तुम्हें लगता है हम वो पार कर पाएंगे? आराम से पार कर पाएंगे। आराम से पार कर पाओ। मैंने कहा था ना। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। वो देखो भाइयों, आजादी आखिरकार। जज साहब, आपने देखा, फिर से भागने की कोशिश की इन्होंने। मैंने देखा, इसीलिए मैं डाल्टन्स को अधिक 50 साल जेल की सजा सुनाता हूँ। केस क्लोज हुआ। क्या? ऑब्जेक्शन योर ऑनर, ऑब्जेक्शन। अगर इस केस के लिए वकील चाहिए तो मुझे कांटेक्ट करना, ठीक है? रुक जाओ, झूठे लाओ। शांत हो जाओ, तुम्हारे ट्रैक रिकॉर्ड में एक और फेल्ड अटेम्प्ट जुड़ गया। ट्रैक रिकॉर्ड। मजा आ गया। मजा आ गया। पोस्टमैन! कानूनी कागजात आए हैं डाल्टन्स के नाम। मधुमक्खी का छत्ता, प्लीज मुझे मत काटना। मेरे लिए दादाजी अब नहीं रहे। ये बुढ़ाओ इंसान जिसकी बचपन में हम मस्ती करते थे। हमारे दादाजी इतने बुढ़ाऊ नहीं थे। ये रही तुम्हारी विरासत। पता नहीं इसमें क्या है, लेकिन वजनदार है। क्या कहा? विरासत? थैंक यू दादाजी, इससे अच्छी चीज नहीं हो सकती। उस लंबू चंद को देखो, विरासत में कबाड़ मिला, खुश हो रहा है ये। टेबल को दादाजी समझकर इनसे बात कर सकते हैं। दादाजी यही है, महसूस करो। वो याद बातें बंद करो, समझे? दादाजी को बुरे बच्चे पसंद नहीं हैं। मतलब ये दादाजी कर रहे हैं जो प्रकट होकर सामने नहीं आते, लेकिन चीजों को उठाकर यहाँ वहाँ उड़ा सकते हैं। हमें उड़ा सकते हैं क्या? तो फिर दादाजी से बात कैसे करें? दादाजी, आवाज आ रही है। मैं एवरेल, आपका पोता। आप ठीक हैं दादाजी? इतने सालों के बाद हम मिले हैं। भागने में मदद करिएगा क्या? दादाजी जो पूछ रहा है, आप उसको हवा में उड़ा पाएंगे क्या? हाँ, उड़ा सकते हैं। हाँ, तो फिर इसे हम लोग बाहर ट्राई करते हैं ना। लो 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 लो। संस्कारी टेबल के साथ क्या कर रहे हो?
ये हमें दादाजी ने विरासत में दी है, हम हमेशा इसे साथ में रखेंगे। डाल्टन्स उड़ान में आपका स्वागत है। बाहर तापमान 20 डिग्री है। क्या तुम सच में उड़ रहे हैं? देखा आपने, मधुमक्खी शायद नया छत्ता बनाने जा रही है। बस पहुंच ही गए हम लोग। फिर से कोशिश करते हैं। हमें आजादी मिलेगी, हमें आजादी। लगता है दादाजी चाहते हैं कि सिर्फ एवरल को ही आजादी मिले, हमें नहीं। अपनी बकवास बंद करो। याद है एवरल दादाजी का फेवरेट बच्चा था। हाँ, इसके बाद तो मुझे कुछ कुछ याद आ रहा है। अब दादाजी को तो हमें आजाद करना ही होगा। लेकिन तुमने अपने आप को बांध क्यों लिया है? वो क्या है ना, दुख के मौके पर परिवार को आपस में जुड़ के रहना चाहिए, इसीलिए। मुझे तो इनकी बहुत चिंता हो रही है। इनके संस्कारों पर गहरा असर हुआ है। छत्ता बनने के बाद मीठा मीठा शहद खाने को मिलेगा। हम दादाजी को पसंद नहीं है, कुछ और तरकीब सोचनी होगी। ओ एवरल, उन्हें कहो कि हम तुम्हारे दूर के रिश्ते। तुम सही कह रही थी, जो परेशान लग रहा है। हंसना तो नहीं चाहिए, लेकिन क्या करूं। दो मत तो सामने आओ। फर्नीचर की मार खा खा करके पक गया हूं मैं, लेकिन एक मस्त वाला आइडिया आया भैया। ओए प्यारे दादाजी, दम तो सामने आइए। नहीं लगा, मैं फिर बच गया। क्या हुआ दादाजी, इतना में थक गए क्या? ऐसी चीटिंग तो हम स्कूल में किया करते थे। ये बात, चलो अब निकलो यहां से भैया। भागो यहाँ से, जरूर कुछ न कुछ गड़बड़ है। डाल्टन्स फिर भाग रहे हैं, जाओ पकड़ो उन्हें। बस बहुत हुआ, टेबल से छुटकारा पाना होगा हमें। अरे वाह, अरे रुक जाओ, खेल खत्म हुआ। बाय बाय दादाजी। अरे दादाजी, तुम यहाँ हो। तुम्हारी एक चिट्ठी मेरे ही पास रह गई थी, देरी के लिए माफी चाहता हूँ। मेरी विरासत, मेरा सारा सोना मैं एवरल के नाम करता हूँ, क्योंकि उसने अच्छा बर्ताव किया। लग गया जैकपॉट। लेकिन एक शर्त पे कि वो ये सारा सोना अपने भाइयों को नहीं देगा। तो क्या कहा? इसीलिए मैंने खजाना टेबल में छुपाया है। हाँ, टेबल का ऊपरी हिस्सा सोने का बना है। कहो कि ये सच नहीं है। नहीं। ये लो, अभी टेबल से बात कर रहा है। दिमाग पे चोट लगे तब ऐसा ही होता है ना। अरे डाल्टन्स, आगे का तो पता ही है ना। हाथ ऊपर और चला, जल वापस जाना है। हाँ। अरे हमारे बैड लक की वजह से हम पिछली बार भाग नहीं पाए थे ना भाई। बैड लक नहीं था गोचू, अगर रोडियो में पार्टिसिपेट नहीं करते तो कब के निकल लेते हम लोग। दोस्तों, ये है बनी फूट, यहाँ का नया कैदी। ओह, कितना बढ़िया और क्यूट डॉगी है। अच्छा, जेलर साहब जेल में एक पालतू खरगोश को लेकर आए हैं। मेरा नया दोस्त आ गया। कल जो मैं हड्डी चबा रहा था, वो मैंने कहाँ रख दी है?
इतनी सारी हड्डियां, क्या बात है। चलो वक्त है काम पर लगने का। मेहनत करोगे तो मजा आ जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर। डाल्टन्स, मेरा नाम एवरेल है। ओह, देखो भाई, एवरेल को सोने का पत्थर मिला। क्या आपके पास पत्थर तोड़ने के लिए कम वजन वाला हथौड़ा है? मिस्टर एमेट, आपके दादाजी इस दुनिया में नहीं रहे। ये रहे आपके हिस्से के पूरे 1,00,000 रुपये। मुझे लगता है ये बंदा गुड लक चार्म है। इसे छू लेंगे तो हमें आजादी मिल जाएगी। मैं बनी को छोड़ के नहीं जाऊंगा, वो मेरा नया दोस्त है। उसे छोड़ कर नहीं जाएंगे लंबूचन। उसके साथ रहकर हमारा गुड लक अच्छा हो जाएगा, समझे क्या? कैसे हो बनी? यहाँ रहने के लिए तुम्हें सच्चे दोस्तों की जरूरत होगी ना, और वो सच्चे दोस्त हम हैं। 4 दोस्त? मैंने कभी सोचा ही नहीं था। मुझे इतनी खुशी हो रही है कि मैं आगे बातें हम लोग बाद में कर लेंगे। क्यों ना हम दोनों जेल में एक राउंड मारते हैं, अच्छे दोस्तों की तरह। बनी मेरा दोस्त है भाई, मेरी हर चीज क्यों छीन लेते हो? लेकिन भाई, हम बाहर कैसे निकलेंगे? दरवाजा तो बंद है ना। तो क्या हुआ? आज गुड लक हमारे साथ है, कोई शक? आजादी! कल दिखा। पालतू खरगोश भाग रहा है। इसे पकड़ूंगा तो मुझे बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। लेकिन हम यहाँ क्यों आए हैं भाई? ट्रेन से घर जाएंगे। ट्रेन में चोरी करेंगे गोचू, माला माल हो जाएंगे। अरे बने, क्या मेरे पास आ जल्दी। लेकिन ये ट्रेन स्टेशन तो नहीं है भाई। ट्रेन यहाँ कैसे रुकेगी? यात्रीगण, गाड़ी सिग्नल पर खड़ी रहेगी। देखा, मैंने कहा था ना, बनी साथ रहेगा तो हम बहुत अमीर हो जाएंगे। मैं बर्बाद हो गया। घबराओ मत, सब ठीक हो जाएगा। यात्रीगण स्थान ग्रहण करें। ग्रीन सिग्नल मिल गया है। ओए बने, हम शॉपिंग करने जा रहे हैं। तुम यही रुकना और किसी से हाथ मत मिलाना, ठीक है? भाई और बहनों, पैसा मुझे दे दो। इसे कहते हैं गुड लक। चलो दोस्तों, फिर मिलते हैं। याहू! भाइयों, प्यारे बनी से कौन गले मिलना चाहेगा? बनी हमारा सबसे अच्छा दोस्त है ना। थैंक यू डाल्टन्स, मुझे कभी तुम जैसे सच्चे दोस्त मिले ही नहीं। चलो जल्दी निकलो यहाँ से। डाल्टन्स, वापस आ जाओ। वैसे बुरा ना मानो तो ये हथकड़ी ले जाओ क्या? आ जाओ। हथकड़ी क्यों पहना है मिस्टर डाल्टन? क्योंकि हम दोनों दोस्त हैं ना, और हमें कोई अलग नहीं कर सकता। और प्लीज मुझे जो बुलाना। टिंकू चंद को खरगोश बहुत ही पसंद है, लेकिन इनाम जीतने से मुझे कोई भी नहीं रोक सकता। अब जब हमारे पास पैसे हो गए तो क्यों ना यहाँ हम अपना घर बनाए? ये काला पानी बहुत चिपचिपा है। तेल है गोचू, ये तेल है। हम लोग और अमीर हो गए। अरे भाई, मुझे बनी के साथ खेलना है। इसे छोड़ दो ना प्लीज भाई, प्लीज। एक्सक्यूज मी सर, ये जमीन हमारी है, इसलिए तुम यहाँ नहीं रह सकते। ये रहे जमीन के कागजात। कागजात? ओह नहीं, बेचारे अब कहाँ रहेंगे? तुम्हारा बैड लक खराब है। अब जाओ, हमें आराम करने दो। कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। हाँ, तुम
तूफान आ रहा है। जल्दी बनी से हाथ मिला। मैं हाथ मिलाता हूँ भाई। बनी अप्रैल, हाँ। ये ना मेरा है। अरे नहीं, वो मेरा दोस्त है। हमारी बकरियां। तुम्हें कितनी बार कहा बने कि हम ही सिर्फ तुम्हारे दोस्त हैं, बाकी सबको भूल जाओ, समझे क्या? देखा, घूम फिर कर वापस आ ही गए, है ना डाल्टन्स? कितना लकी हूँ मैं। खादी का कपड़ा ले लो और बांसुरी ले जाओ, फ्री फ्री फ्री। ए भाई, ये भागने के काम आ जाएगा क्या? नहीं, और ये नहीं। जिंगल अला हो, जिंगल अला हो, जिंगल अला हो, जिंगल अला हो। ये काम आएगा क्या? क्या? गले का पट्टा मेरे गले में अच्छा लगेगा। नहीं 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 जैक डाल्टन, इसमें जादुई शक्तियाँ हैं। वो मेरा हार है, बिकाऊ नहीं है, समझे ना? अच्छा तो ये है क्या? ये तो तो बता। ये ऑल इन वन औजार है। इसमें आपको सब मिलेगा। इसमें लाइटर है, गुलेल है, स्क्रू ड्राइवर है। ओह, डाल्टन्स मेरे लिए गले का पट्टा चुरा रहे हैं। तुम बहुत अच्छे हो डाल्टन्स। अरे वाह। ब्रेक खत्म हो गया, चलो वापस पिंजरे में। पर मेरा गिफ्ट तो मुझे दे जाओ। ओह थैंक यू भाई। ये नेकलेस मुझ पर कैसा लग रहा है? तुम इसकी जादुई शक्ति बता सकते हो? सोना बन गया। इसका मतलब किसी भी चीज को छुएंगे तो सोना बन जाएगा। लेकिन यहाँ से भागेगा कैसे? एक मस्त वाला आइडिया है। जैसा बोला था वैसा करना। सोना है। हमारा सोना जेल में ये हंगामा कैसा? गोल्ड के लिए लड़ रहे हैं। ये हमारे संस्कार नहीं है। सबको लालच आ गई है। मुझे दो मेरा सोना। मुझे चाहिए। चाबी दो। आजादी और अमीरी, इसे कहते हैं छप्पड़ फाड़ के मिलना। इतने भुक्कड़ लोग हैं, मेरा तोहफा देना भूल ही गए। डाल्टन्स, मैं आ रहा हूँ। भैया थोड़ी देर यहाँ पे छुप जाते हैं क्या? लेकिन भाई, अब तो हम अमीर बन गए हैं। ये लकड़ी ले लो और गले का पट्टा दे दो। अरे शेरू, तुम खेलना चाहते हो? अप्रैल, खेलना बंद करो और इस घर को हाथ लगाओ। मुझे प्यास लगी है। अरे भाई, इस बॉटल में पानी नहीं, वेफर्स है। तुमने जादुई नेकलेस पहना है, पहले उसे उतारो फिर पानी पीना। मुझसे नहीं निकल रहा है। लो भाई, कुछ खा लो तुम। बस बहुत हुआ, बैंक लूटने जाते हैं। लेकिन अब क्यों? इतना सारा सोना तो अपने पास है। प्रैक्टिस छूटनी नहीं चाहिए, समझे क्या? ठीक है, लेकिन कुछ भी छूना मत। कोई जगह से नहीं लगा। गन चक्कर,
अरे सॉरी भाई, मैं पक्का कुछ नहीं छूऊंगा। अरे सॉरी भाई, इस बार फाइनल प्रॉमिस। मेरा है, मुझे चाहिए, मैं उठाऊंगा। क्या? मेरे सोने का हाथ मत लगाना, समझे? जाओ तुम ही संभालो। दूर हो जा, वो गले का पट्टा मेरा है। लगता है मैंने भूल से दोनों को छू लिया भाई। जादूगर जोजो से मिलना होगा, लेकिन पहले इनसे पीछा छुड़ाना होगा। सोने का कैक्टस! सरदार, जादुई नेकलेस ले लो और जैक विलियम को वापस ले आओ प्लीज। तुमने जादू का अपमान किया है, उसकी कीमत तुम्हें चुकानी होगी। नहीं, मुझे सजा दो, क्योंकि मेरी वजह से ही मेरे भाई लोग मूर्ति बन गए हैं। सोना, ढेर सारा सोना। ठीक है, मैं तुम्हें इस जादू से मुक्त करता हूँ। पक्का? मुझे दर्द तो नहीं होगा ना? इस नेकलेस का सच्चा और असली हकदार ही इसे गले से वापस निकाल सकता है। यहाँ कैसे आ गए भाई? सोना कहाँ पर है? तुमने देखा भाई, जैक और विलियम वापस इंसान बन गए। बहुत सोना सोना खेल लिया, अब पिंजरे में वापस जाकर सो जाओ। मेरा पट्टा मुझे मिल ही गया आखिर। मेरे गले में पट्टा देखकर सब लोग खुश हो जाएंगे। क्या बात है।